अगर आपका डॉग छींक रहा है, हर बार एलर्जी नहीं होती, कई बार और कारणों से भी डॉग छींक सकता है, जैसे डस्ट, पोल्यूशन, स्ट्रॉन्ग स्मेल। कई बार डॉग्स एक्साइटमेंट की वजह से भी छींक सकते हैं, तो हर बार डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर छींकते वक्त डॉग के नाक से कफ, नज़ल डिस्चार्ज और डॉग लेथार्जिक फील कर रहा है, तो आप अपने वेट से ज़रूर कंसल्ट करें। आपको डॉग की स्नीज से जुड़ा ये इफेक्ट कैसा लगा? ऐसे ही मोर टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वर्सलेस केयर विद शुभम शोरा।